हम अपने बच्चों की हेल्थ और लॉन्जेविटी के लिए हवन कराते हैं, धूप जलाते हैं, अगरबत्ती चलाते हैं। हमारे इंटेंशंस हमेशा सही होते हैं। बट क्या ये जो हवन की स्मोक होती है, ये जो स्ट्रॉन्ग स्मेल्स हैं, ये बच्चे के लिए ठीक है? देखिए, जो हवन, अगरबत्ती या धूप से स्मोक निकलती है ना, उसमें पार्टिकुलेट मैटर होता है। इसके अलावा उसमें कार्बन मोनोऑक्साइड होता है और दूसरे केमिकल्स भी होते हैं, जिससे कि बच्चों के जो डेलिकेट एयरवेज हैं, उनको नुकसान पहुंच सकता है। बच्चों को कॉफ, एलर्जीज और रिकरेंट कंजेशन होने लग जाता है। इसलिए ड्यूरिंग द हवन एंड पूजा और एटलीस्ट 1 to 2 आवर्स आफ्टर द हवन बच्चों को उस वाली जगह से दूर रखना चाहिए। विंडोज ओपन रखिए, वेंटिलेशन का ध्यान रखिए, एग्जॉस्ट फैंस चला लीजिए। जो इलेक्ट्रिक अरोमा वाले डिफ्यूजर्स होते हैं, वो भी आप 6 मंथ्स की एज के बाद ही यूज़ कर सकते हैं, वो भी इन अ वेल वेंटिलेटेड रूम। स्पिरिचुअलिटी के साथ साथ हेल्थ का भी ध्यान रखना ज़रूरी है। टेक केयर।